अगर आपके पास इन्फिनिक्स नोट 50S 50X या फिर कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप शटर साउंड को टर्न ऑफ कैसे कर सकते हैं। तो कैमरा ओपन करना है आपको। यहाँ पे जब भी आप कोई भी फ़ोटो क्लिक करते हो इस टाइप से, तो बार बार आपको शटर साउंड यहाँ पे आता है। तो अगर आपको इसे रिमूव करना है तो इसके लिए आपको इस टाइप से एरो पे क्लिक करना है। सेटिंग्स के ऑप्शन पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे शटर साउंड का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से आप इसे सिंपली टर्न ऑफ कर सकते हैं। इसके बाद बटन को आप बैक करेंगे। अब आप कोई भी फ़ोटो क्लिक करेंगे तो इस टाइप से ये साइलेंटली फ़ोटो क्लिक हो जाती है। इसके साथ आप एक सेटिंग कर सकते हैं। इसको आप एरो के ऑप्शन पे ऑन करेंगे, सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप क्लोन शटर भी ऑन कर सकते हैं। इससे जब भी आप अपने फ़ोन को रोटेट करते हैं इस टाइप से तो आपका एक क्लोन शटर यहाँ पे इनेबल हो जाता है। तो यहाँ से भी आप साइलेंटली फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं। शटर साउंड हम बेसिकली तब यूज़ करते हैं जब हम किसी और की फ़ोटो लेते हैं तो उससे पता रहता है कि यह फ़ोटो क्लिक हो गई है, हमें पोस्चर अपना चेंज करना है, उसके लिए आप यूज़ करते हो। अगर आप सेल्फ़ फ़ोटो शूट कर रहे हो, मिरर सेल्फी वगैरह ले रहे हो तो आपको शटर साउंड की नीड नहीं होती है। तो आप यहाँ से इस टाइप से इसे ऑफ ऑन कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।